नंबर 1 मे 11 पुणी ओडिशा आसपे मोदी बरगढ़ करेंगे प्रचार। ओडिशा निर्वाचन ताती चरम सबु दलर चली जोरदार प्रचार और बीजेपी केन्द्रीय नेता फोकस ओडिशा राज्य में प्रचार को शाणित करने मे 11 तारिख में ओडिशा आसपे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरगढ़ दलीय प्रार्थी प्रचार करेंगे। एने राज्य बीजेपी पक्षर गुरुवार सूचना दी जाए। मे 11 तारिख में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पश्चिम ओडिशार बरगढ़ संसदीय क्षेत्र में निर्वाचन प्रचार करेंगे। बीजेपी आयोजित विजय संकल्प समावेश में जोग देवे एवं दलीय प्रार्थी प्रचार करेंगे। पश्चिम ओडिशा को बीजेपी विशेष गुरुत्व देउछे कारण गत निर्वाचन में एठाकार समस्त 5 लोकसभा सीट जीति बीजेपी। तेणु 2019 सफलता को दोहराइवाई दल अंटा भिड़े। यह पूर्व सोनपुर आसी केन्द्र गृहमंत्री अमित शाह ओडिशा रे बीजेपी निर्वाचन प्रचार पिगुल बजाई सारी। सूचनायोग्य प्रधानमंत्री बरगढ़ पूर्व मे 6 तारिख में ओडिशा आसी माराथन प्रचार करेंगे। एही दिन प्रथमे ब्रह्मपुर एवं पर नवरंगपुर प्रचार करेंगे। नंबर 2 मु नवीन पट्टनायक महान मूल्यबोधर उत्तराधिकारी कहले कार्तिक पांडियान। ओडिशा तीव्र राजनैतिक माहौल मध्य बड़ बयान देइछन्ति बीजेडी नेता तथा 5T अध्यक्ष और नवीन ओडिशा चेयरमैन कार्तिक पांडियान। गुरुवार खबर सरबराह संस्था पीटीआई को एक साक्षात्कार दी पांडियान कहते जे से होउछन्ति मुख्यमंत्री समस्त महान मूल्यबोधर जड़े प्राकृतिक उत्तराधिकारी एवं से गुरु को साहाय्य करने सूर्य प्रकोप मध्य सबकिछि करेंगे जहाद्वारा से राज्यवासी सेवा करेंगे। तेज भाजपा उपर कौन प्रत्यक्ष टार्गेट नक पांड्यान यह कहते मुख्यमंत्री अनेक अनुरोध पर केन्द्र में शासक दल ही ओडिया अस्मिता कि राज्य में भाषा कला और संस्कृतिर प्रचार किसी करना तेज केवल विरोधी माने ही मते बाहर व्यक्ति बोली कहते। इस साक्षात्कार से मुख्यमंत्री को निजर गुरु बोली कहते। से कहते नवीन बाबू को मोर गुरु बोली कहूँ एवं मुझर शिष्य। नंबर 3 कोरेईरू लढ़िपे पपी मां संध्याराणी दास। बीजेडी पक्षर यार शेष 3 प्रार्थी तालिका घोषणा कराଯାଇଛି। गुरुवार मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक कोरेई खंडपड़ा और नीलगिरी प्रार्थी घोषणा करते। कोरेईरू बीजेडी सांगठनिक संपादक प्रणव प्रकाश दास अर्थात पपी मां संध्याराणी दास को बीजेडी प्रार्थी करेছে। सेभଳି नीलगिरी सुकांत नायक को बीजेडी टिकेट देছে। निकट से भाजपा छाड़ी बीजेडी जोग देते। सेभଳି खंडपड़ा सावित्री प्रधान को बीजेडी प्रार्थी करेছে। यह व्यतीत दल देवगढ़ प्रार्थी परिवर्तन करेছে। संबलपुर संसद नीतीश गंगदेव पत्नी अरुंधती देवी स्थान में रोमांच विश्वाला को टिकेट दि जाए। नंबर 4 केन्दुझर स्टील प्लांट रे विस्फोरण 9 आहत। केन्दुझर स्टील प्लांट रे भयंकर विस्फोरण होइछे। रुगुड़ी स्थित केजेस आलुवालिया स्टील प्लांट रे विस्फोरण घटिबारु 9 जन श्रमिक आहत होइथिबा बेले केही मृताहत होइनथिबा सूचना मिलिछे। रुगुड़ी स्थित केजेस आलुवालिया स्टील प्लांट रे फर्नेस फाटी जाइथिला। सेमानक मध्यरु 4 जनक अवस्था गुरुतर होइथिबा जणा पड़िछे। गुरुतर आहत होइथिबा 4 जन श्रमिकଙ୍କୁ चिकित्सा पई जिला मुख्य हॉस्पिटल रे भर्ती करा जाइछे। नंबर 5 तातीरू आश्वस्ति आनीथप काला पैसाखी किंतु आहरी 3 दिन चलिब। 5 तारिख परठू कमिब ताती आश्वस्ति आनीथप काला पैसाखी। यार प्रभाव में राज्य में किसी स्थान में बिजुली खड़खड़ी सह वर्षा पवन हेब। 5 पर हिटवेव्र आश्वस्ति मिलपानी पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। किंतु आगामी 3 दिन राज्य में ग्रीष्म प्रवाह जारी रहिब। विशेषकर बलांगीर मयूरभंज बौद्ध सोनपुर भली आभ्यंतरण ओडिशार किसी स्थान में पारद 43 ରୁ 44 डिग्री सेल्सियस रहीपे। ग्रीष्म प्रवाह रहिले भी रेड वार्निंग देना पाणीपाग विभाग यही समय राज्यर किसी स्थान में कालबैशाखी प्रभाव भी रहिबो। झड़ तोफान सह वर्षा संभावना रही। 5 तारिख पर वर्षार परिमाण वृद्धि पाइपे। दिन तापमात्रा 4 ରୁ 6 डिग्री ह्रास पाइबार संभावना रही। नंबर 6 बीजेडी को भोट देवा मिशन शक्ति महिला को धमकाउछन्ति पांड्यान स्त्री सुजाता कहला भाजपा। मिशन शक्ति सचिव सुजाता पांड्यान विरोध में मुख्य निर्वाचन कमिशन निकट में फेराद देला भाजपा। सरकारी अधिकारी होई बीजेडी एजेंट भाव में काम करुवा अभिषेक होइछे। बीजेडी को फायदा पहुंचाइबाकू सरकारी कलर अपव्यवहार कराउथिबा भाजपा कहिछे। क्षमतार दुरुपयोग करी स्वयंसहायक गोष्ठीर महिला मानकू धमक चमक दी बीजेडी सपक्ष में भोट करने निमंते सुजाता पांड्यान प्रयास करुछन्ते। तांका विरोध में तुरंत कार्यानुष्ठान नहीं तांकू निर्वाचन सरिबा पर्यंत समस्त सरकारी कार्य निवृत्त रखा भाजपार सेंट्रल टीम दाबी करथिबा जणा पड़िछे। नंबर 7 मिलिलानी टिकेट बीजेडी इस्तीफा देले अनुभव पट्टनायक। बीजेडी छाड़िले अनुभव पट्टनायक। विजु जनता दलर प्राथमिक सदस्य पदर इस्तीफा देले अनुभव पट्टनायक। खंडपड़ा विधानसभा आसन टिकेट आसाइथिले अनुभव तेज दल तांकू टिकेट नदी सावित्री प्रधान को टिकेट देइछे जहाँफल असंतोष प्रकाश कर दलर इस्तीफा देइछन्ति अनुभव। टिकेट नदी दल पुणी थे अन्याय करिछि बोली कहिछन्ति अनुभव पट्टनायक। से तांको इस्तीफा पत्र में कहिछन्ति जे मो सहित पुणी थे अन्याय कराଯାଇछे एवं मते खंडपड़ारू दलीय प्रार्थी भाव में लढ़िबारु वंचित कराଯାଇछे। बीजेडी शीर्ष नेतृत्व सदा सर्वदा मते अस्त्र करी निजर स्वार्थ साधना करी आसिछन्ते। तेबे निष्पत्ति आगकू दल को सुदृढ़ करने परिवर्ते दल को खंडपड़ा दुर्बल कर से कहते।
नंबर 8 आसला बीजेपी प्रार्थी तालिका बारपाटी कटकरू लढ़िबे पूर्णचंद्र महापात्र आसला बीजेपी प्रार्थी तालिका आउ 6 विधानसभा प्रार्थी घोषणा कला बीजेपी बारपाटी कटकरू पूर्णचंद्र महापात्र को प्रार्थी करेछि बीजेपी सेपरी खसीपुरारू संपनाथ राउत भोकराईरू आशीष पात्र भंडारी पोखरी सुधांशु नायक बरी उमेश सेना और बेगुनिया विधानसभा आसनरू प्रकाश रणपिजुली को प्रार्थी करेछि बीजेपी नंबर 9 भुवनेश्वर संसदीय क्षेत्र पर नामांकन फरिले बीजेपी प्रार्थी अपराजिता षडंगी भुवनेश्वर लोकसभा आसन पर नामांकन पत्र दाखल कले बीजेपी सांसद प्रार्थी अपराजिता षडंगी विशाल रैली में समर्थक सह आसी खोर्धा जिलापाल प्रार्थीपत्र दाखल कले अपराजिता सेभଳି बीजेडी सांसद प्रार्थी भुवनेश्वर संसदीय क्षेत्र पर प्रार्थीपत्र दाखल करिसेंती मनमथ राउतराय नामांकन समय जिलापाल ऑफिस सम्मुख में बीजेपी समर्थक नाराबाजी करने सहित जय नवीन जय मोदी नारा पकाई नंबर 10 को जीवा पूर्व आपण मान अनुरोध भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु कारण भिडियोर शेष रही आज राशिफल किंतु ता पूर्व भिडियोटी को लाइक कर दिंतु कारण आपणकर गोटे छोट लाइक आमको नूतन भिडियो बनवाई प्रोत्साहित करें साथ में आपण मैंने क्यों जिलूर भिडियोटी को देखुं कमेंट बॉक्स में निश्चय लिखंतु नंबर 10 ढेंकानाल जरूरी अवतरण कला हेलिकप्टर बड़बिल जाऊला मुंबई ढेंकानाल जरूरी अवतरण कला हेलिकप्टर ढेंकानाल महिषापाट पलिश्री पड़िया एक हेलिकप्टरटी अवतरण करे एक घरोई हेलिकप्टर पली जमापड़ी भिटी जेपीएल नामक हेलिकप्टर 5 जन लोक रही हेलिकप्टरटी कहीं अवतरण करपड़ी ना पुलिस पहुंची जांच आरंभ करे तेज हेलिकप्टर 5 जन थे घटनास्थल में जांच करुवा ढेंकानाल फ्लाइंग स्क्वाड्र एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट शिवराज सेठी प्रकाश करते बड़बिल भुवनेश्वर मुंबई जाऊला हेलिकप्टर कौन से यांत्रिक त्रुटि नथिले फुएल सरी जाइथिबा कारणरू अवतरण करिथिबा जमापड़ी तेज भुवनेश्वर फुएल आसवा पर 10:30 हेलिकप्टरटी पुणी उड़ाण आरंभ करिथिबा जमापड़ी नंबर 11 नामांकन दाखल कले बीजेडी विधायक प्रार्थी पद्मनाभ बेहेरा सारा ओडिशा जी निर्वाचन पाखि आसुछि सेतिक राजनैतिक उष्मता वृद्धि पाउछे गुरुवार वीर महाराजापुर निर्वाचन मंडल विधानसभा बीजेडी विधायक प्रार्थी पद्मनाभ बेहेरा नामांकन पत्र दाखल करिसेंते वीर महाराजापुर उपजिलापाल कार्यालय बीजेडी विधायक प्रार्थी पद्मनाभ बेहेरा नामांकन पत्र दाखल करिसेंते स्थानीय जगन्नाथ मंदिर पूजार्चना शेष कर विशाल शोभायात्रा आसी सहर परिक्रमा कर उपजिलापाल कार्यालय पहुंचते वीर महाराजापुर जिलापाल ललाटेन्दु सिंह को निज नामांकन पत्र प्रदान करिसेंती पद्मनाभ बेहेरा वीर महाराजापुर ओलुंडा बेनिका ब्लॉक शताधिक बीजेडी कर्मी समर्थक शोभायात्रा सामिल होते ओडिशा सरकार लोकाभिमुखी योजना को नहीं जनसाधारण पाखक से आगामी निर्वाचन में विपुल संख्यार भोट सहित विजयी हेबे पद्मनाभ बेहेरा नंबर 12 चंद्रमार रही आकलन ठारू 8 गुणा अधिका पानी इसरोर नुआ आविष्कार चंद्रमान आकलन ठारू 8 गुणा अधिका पानी रही जहाँ बरफ आकार गच्छित रही है इसरोर वैज्ञानिक मैंने नुआक आविष्कार कर सामिल इसरोर स्पेस एप्लिकेशन सेंटर आईआईटी कानपुर यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया जेट प्रपल्सन और आईआईटी आईएसएम वैज्ञानिक मैंने मिलित भाव गवेषणामूलक आविष्कार कर इसरोर नुआ रिपोर्ट अनुसार चंद्र पृष्ठर 2 ରୁ 4 मीटर तले आकलन ठारू अधिक बरफ रही यह खनन कराची उत्तोलन कर चंद्रर 2 गोलार्धରେ जमा हो रही वैज्ञानिक मैंने द्वारा मनुष्य जाति दीर्घ दिन चाहे चंद्र में बसवास कर अनेक स्पेस एजेन्सी गुड़िक लाभ मिल नंबर 13 एससीबी मेडिकल रे एसी अचल संतुली होउछंती रोगी अटेंडेंट एससीबी मेडिकल रे एसी अचल संतुली होउछंती रोगी नंट्रमा कैजुअलिटी रे एसी चालु नथिबा कारणरू खूब कलपल होइछंती रोगी और समानकर अटेंडेंट विडंबना हला अंशुघातर शिकार होइथिबा लोक माने प्रथम एठारे फर्ती होंते तेणु प्रश्न हला जे वार्ड रे एसी काम करू नाही ता भितर अंशुघात रोगी माने सुस्थ हेबे किपरि एभଳି अव्यवस्थार शिकार हेबा अपेक्षा घरोई नर्सिंग होम पळाई जिबाटा उचित मन करिसंती किछि असुस्थ व्यक्ति और तांका परिवार तेबे डाक्तर मानका प्रकोष्ठ गुड़िक अनप्रत एसी चलुचे किंतु वार्ड रे एसी न चलीपार कारण कौन हो पारे बोली प्रश्न उठा स्वाभाविक मिलता सूचना मुताबक इलेक्ट्रिक कंट्राक्टर मैंने बहुत दिन हेब से प्राप्य पाई ना परिणाम स्वरूप अचल एसी गुड़ी मरामती करने लगी समस्या देखा हेले एसीबी कर्तृपक्ष एभली प्रसंग को एड़ाई जाइछन्ति बरं सफेई देइछन्ति जे लो भोल्टेज कारणरू एभली अचलावस्था देखा जार आसु समाधान करा नंबर 14 बीजेडी इस्तीफा देले संतोष खटुआ नीलगिरी आसन थे आशायी बीजेडी छाड़िले संतोष खटुआ बालेश्वर जिला वरिष्ठ उपसभापति और विजु जनता दलर प्राथमिक सदस्य पदरू से इस्तीफा देते से इस्तीफा पत्र दल सभापति नवीन पट्टनायक निकट को पठाई देते नीलगिरी विधानसभा आसन से आशायी थे किंतु दल तांको निराश कर नीलगिरी सुकांत कुमार नायक को टिकट देছে तेणु से असंतुष्ट हो दल छाड़िछन्ते एहास आज संतोष खटुआ हजार हजार समर्थकों सह भुवनेश्वर कार्यालय बीजेपी में मिसिबे बोली जमापड़ी।
नंबर 15 पुणी दुबई रे प्रबल वर्षा बातिल है विमान सेवा पुणी उपटुपु है दुबई प्रबल वर्षा और छड़ तोफान फल पुणी बेहाल है दुबई प्रबल वर्षा यूए रे ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछे एथिस वर्षा और छड़ तोफान अनेक विमान उड़ान और बस सेवा को बातिल करा जायछे सूचना अनुसार किछि दिन पूर्व प्रबल वर्षा दुबई रे भयंकर बन्या स्थिति सृष्टि होइतला एमितिक 2 वर्षर वर्षा कोटी तुलनाରେ होइतला परे किछि रिपोर्ट रे प्रकाश पाइतला सूचना अनुसार एप्रिल मासरे हेउथिबा भयंकर बन्या परे काली अर्थात गुरुवार भोरु दुबईर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होता जदियो गत मसरे होता वर्षा तुलन में काली वर्षा परिमाण कम हो आशा कराଯାଉଛି तथापि लोकंकु सतर्कता अवलंबन करने को कहुছে सुरक्षा दृष्टि स्कूल कॉलेज गुड़ी छुट्टी घोषणा कराଯାଇଛି एथिस ऑफिस आसुथिबा कर्मचारी को घरे रही काम करने को परामर्श दिया अनेक विमान उड़ान और इंटरसिटी बस सेवा को बंद कराଯାଇଛି नंबर 16 बार एसोसिएशन रे 1/3 पद महिला संरक्षित रख कहले सुप्रीमकोर्ट बार एसोसिएशन को निजर परवर्ती कार्यकारी समिति रे अतिकम 1/3 पद संरक्षित रखा पड़ो सुप्रीमकोर्ट गुरुवार आदेश देते जस्टिस सूर्यकांत और केभी विश्वनाथन खंडपीठ एससीबी को कहते 2024-25 निर्वाचन में कोषाध्यक्ष पद महिला संरक्षित रखा खंडपीठ कहते पदाधिकारी गोटे पद रोटेशन आधार में महिला संरक्षित रखा स्पष्ट जे शीर्ष अदालत द्वारा जारी निर्देश महिला को अन्य पदर निर्वाचन लड़िबा को अयोग्य करूना एहीपरि पदाधिकारी गोटे पद 2टी वरिष्ठ कार्यकारी सदस्य और 3 कार्यकारी सदस्यों पद बाध्यतामूलक रूप महिला संरक्षित रखा नंबर 17 लोकसभा विधानसभा आसन पर कटक एसयूसीआई पक्षर प्रार्थीपत्र दाखल द्वितीय दिन में कटक एसयूसीआई पक्षर प्रार्थीपत्र दाखल कराଯାଇଛି कटक लोकसभा आसन पर राजकिशोर मल्लिक चौधरा कटक विधानसभा आसन पर खगेश्वर सेठी बारपाटी कटक आसन पर अक्षय राउल कटक सदर निर्वाचन मंडली परमानंद सेठी प्रार्थीपत्र दाखल करछन्ते एसयूसीआई प्रार्थी कटक महानगर निगम निकटरू निजर समर्थकों सह आसी जिलापाल उपजिलापाल और एडीएम निकट में प्रार्थीपत्र दाखल करछन्ते तेबे दरदाम वृद्धि बेरोजगारी जनसाधारण मौलिक समस्या नहीं निर्वाचन लड़ुवा प्रार्थी कहते प्रार्थी जनसाधारण पाखक जाऊँच समस्या अवगत करने से निज सपक्ष भोट पर नवेदन करुवा प्रार्थी कहते आज मे मास 3 तारिख शुक्रवार एवं जाना 12टी राशि संपूर्ण राशिफल नंबर 1 मेष राशि आज एकादशस्थ चंद्र सौहार्द्यपूर्ण वातावरण मध्य पारिवारिक जीवन को सुंदर सावलील करेंगे कर्मक्षेत्र में प्रतिबंधक रही उद्यम निष्फल हेब नहीं शुक्र सुप्रभाव अर्थ संपर्कित क्षेत्र में अग्रगति हेब संतान उन्नति शिक्षार प्रगति और परीक्षा सफलता अवश्यम भावे नंबर 2 वृष राशि अनुकूल ग्रह संपर्क शारीरिक सुस्थता और मानसिक प्रफुल्लता सह आत्मीय सहयोगिता पाइबे गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति नेबा पूर्व बंधुओं सह आलोचना करंतु जते फल काम कले प्रशंसा बदल अभियोग पाइबे आज ही शेष करने को भावुथिबा कामटी पूर्णांक करने कष्ट होइसिबो नंबर 3 मिथुन राशि एकादशस्थ रवि और शुक्र चक्रु बड़ लोक मान सहायतार असंभव को संभव कर मार्ग खोली व्यवस्था उन्नति करेंगे किंतु ऋण परिशोधर मार्ग उन्मुक्त हो पार कला साहित्य सांबादिकता प्रशासनिक स्तर में एपरिक मालिमकतमर स्थिति अनुकूल हो पारे नंबर 4 कर्कट राशि धन चतुर्थाधिपति एकत्र कर्मस्थ जो कर्मक्षेत्र में गौरव सह प्रशासनिक राजनैतिक सामाजिक क्षेत्र भल सहकर्मी श्लेषात्मक कथा शुणी आपण बंधुओं निकटर मुह फेरई नहीं पारते कला साहित्य तथा गवेषणार्थी कार्य अग्रगति घटब भूल बुझामणु पारिवारिक समस्या गुरुतर हो पारे नंबर 5 सिंह राशि भाग्यस्थ राष्ट्राधिपति जो समस्या सुधीरबार लक्ष्य करेंगे मात्र विभिन्न बाटर अपव्ययर सीमा टपिजा हेतु व्यस्तता वृद्धि पाइब अन्य साहाय्य नहीं जेते जहाँ कले विवादीय परिस्थिति भिन्न रूप नहीं पारे आनुष्ठानिक और सांगठनिक कार्य नेतृत्व नहीं प्रशंसित हेबे नंबर 6 कन्या राशि राशि केतु हेतु विभिन्न दुश्चिंतार मन उद्विग्न दिनसारा निज घर और परिवार समय दे अन्य काम को पछकु रखिपारते बंधु मैंने सहयोग कर प्रतिश्रुति देवे किंतु निर्दिष्ट समय दूरी रहीपारते आईन अदालतर राय सपक्ष जावा समस्या समाधान हो नंबर 7 तुला राशि कर्मक्षेत्र में पदाधिकारी अनुकंपा और घरे घरणी आनुगत्य जीवनचर्चा को प्रीतिपंत कराइब सप्तम केन्द्रस्थ लाभाधिपति शिल्प व्यवसाय क्षेत्र में सफलता देव कला साहित्य क्रीड़ा चलचित्र सुनाम अर्जन करेंगे हस्तगत शुक्रजनित दैहिक दुर्बलता जो मनफल कमी जापे नंबर 8 बिछा राशि उच्चस्थ रवि जो नूतन मैत्री बंधुप्रीति आर्थिक उन्नति और कार्यसिद्धि जनित मानसिक प्रसन्नता अनुभव करेंगे चंद्रयुक्त शनि कुप्रभाव हाथ मुठार सूच खसी जापे जीवन केतेक व्यतिक्रम और अवदमित इच्छा मन में आलोड़न सृष्टि कर बंधु मिलन सह भ्रमण इच्छा जाग्रत हेब
नंबर 9 धनु राशि दुरागत बंधुक फेरिबा पटक चाही चाही आखिरु पानी मरीजिबा पछके देखा मिलिब नाही। चतुर्थस्थ पापग्रह प्रभाव पारिवारिक चंचल वृद्धि पाइपे। बंधु कोणरे गठनमूलक प्रेरणा दे कर्मक्षेत्र में प्रशंसित हेबे। देह भल रहिले रक्तचाप कि डायबिटीज रोग में कष्ट पाइपारते। नंबर 10 मकर राशि शनि सह चंद्र संपृक्ति आज प्रतिकूल मंतव्य विवाद स्थिति उत्पन्न करें। जते सुविधार चलने चेष्टा कले प्रत्येक क्षेत्र में असुविधा थिबार अनुभव करेंगे। आनुष्ठानिक काम संगठन राजनैतिक सभा समिति क्षेत्र में सुफल पाइबे। यात्रा व्यवसाय नूतन कर्मारंभ तीनोटी भल रहिबो। नंबर 11 कुंभ राशि पारिवारिक जीवन और सामाजिक स्थिति भल थे काल्पनिक चिंताधारा विपरीत कराइब। स्वास्थ्य समस्या नहीं कौन कम मन लगे ना। शुक्र सुप्रभाव कला साहित्य और रचनात्मक कम प्रशंसा पाइबे। बंधु मान आत्मीयता उणा ना अଯଥା सन्देह चाल छंती हो पारते। नंबर 12 मीन राशि भाग्यस्थान गुरुदृष्ट जो सामग्रिक दिगरू तीनोटी प्रीतिप्रत रु पर कथा को कान दे पारिवारिक जीवन में छड़ सृष्टि करें। हजि जाइथिबा जिनिसर खोज खबर पाइबे और निर्माणाधीन काम शेष पर्यायर पहुंचब। सत्संग आध्यात्मिक पर्यटन नूतन संपर्क स्थापन पर सुजोग लाभ करेंगे।